हेलो गाइस, वेलकम बैक टू माय चैनल। मैं स्टार मोटर बरेली से ये क्रॉस आई भी है हमारे पास। इसका इंजन होने को है। इसका इंजन उतार रहे हैं, देखते हैं क्या निकलता है इसमें। आवाज़ है इसके इंजन में काफ़ी। इसको निकाल रहे हैं, चैन कुप्पी से निकाल रहे हैं। देख सकते हैं आप, निकाल लिया है इसका इंजन हमने। इंजन बाहर आ गया है। अब इसका टेबल पे रख लिया। अब इसको अब खोलते हैं, देखते हैं क्या निकलता है इसके इंजन में। देख सकते हैं आप लोग, खोल रहे हैं इसको। पिस्टन देखते हैं, पिस्टन में क्या निकलता है। इसका एक पिस्टन खराब है, उसका कनेक्टर रॉड खराब है और पिस्टन भी खराब है। और इसकी किरिंग में आवाज़ है, किरिंग में निशान है इसके। किरिंग भी चेंज कर दी है, कनेक्टर रॉड